Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Bless you, King of Kings and Lord of Lords. Hallelujah. Bless you, Yahusha HaMashiach. Bless you, Yahusha. Hallelujah. Hallelujah. तू है मेरी जान मुबारक खुदा है, तू है मेरी जान ते से दहीना पवित्र सदा है, ते से दहीना पवित्र सदा है, तू आख है मेरी जान। गाइए कदी भी न पुल बख्शिशायो दियानू, कदे भी न पुल बख्शिशायो दियानू, तू कै मेरी जान मुबारक खुदा है, तू कह मेरी जान मुबारक खुदा है, तू आख है मेरी जान। तेरे सारे पापानू ओ है मिटौंदा, तेरे सारे पापानू ओ है मिटौंदा, तेरे सारे रोगां तो बख्शे शिफा है, तेरे सारे रोगां तो दिंदा शिफा है, तू आख है मेरी जान। मेरी जान नू है मौत तो बचौंदा, मेरी जान नू है मौत तो बचौंदा, मैनू ताज रहमत दा करदा अता है, मैनू ताज रहमत दा करदा अता है, तू आख है मेरी जान। मैनू चंगियां चीजां दे नालो रजौंदा, मैनू चंगियां चीजां दे नाल ओ रजौंदा, मेरी उम्र नू खुशी बख्शदा है, मेरी उम्र नू बख्शदा है, तू आख है मेरी जान। उकाबा दे वांगर मैनू जोर दे के, उकाबा दे वांगर मैनू जोर दे के, ओ मेरी जवानी नू करदा नया है, ओ मेरी जवानी नू करदा नया है, तू आख है मेरी जान। हाँ सब दुखियां कंगाला दे लिया पे, हाँ सब दुखियां कंगाला दे लिया पे, नया नाल सच्चे आई करदा खुदा है, नया नाल सच्चे आई करदा खुदा है, तू आख है मेरी जान, तू आख है मेरी जान। विखाया है राय अपना मूसा ने ओनू, विखाया है राय अपना मूसा ने ओन, बनी इसराइल दा ओ रहनुमा है,
बनी इसराइल दा ओ रहनुमा है तू आख है मेरी जान तू आख है मेरी जान मुबारक खुदा है ते ओसे दहीना पवित्र सदा है तू आख है मेरी जान तू आख है हालेलुया थैंक यू जीसस Thank you, Jesus. Lord, we bless your holy name. Lord, we magnify you. Hallelujah. Lord, we glorify you. Hallelujah. Lord, we worship you. Thank you, Lord, for the privilege of letting us into your sacred presence. Thank you, Father, for the access that you provide us. Such liberal access. Through the blood of the Lamb. Thank you, Father, that the blood of the Lamb has paved a new and a living way. Lord, that we can tread that glorious path that is paved in the blood of the Lamb. Lord, that this is not the path of religion. Lord, this is not the path of tradition and ritual. Lord, but this is the path of righteousness, the righteousness of Yahushua HaMashiach. And Lord, the road, the path that is made with the blood. This is the path that is painted with the blood of the Lamb. Hallelujah. We bless you, Lord. We bless your name. Bless your name. Bless your name. Bless your name. Hallelujah. Hallelujah. We bless you. Lord, this morning we glorify you. We glorify you, glorify you. Lord, we come into your presence. Open the heavenly portals, Lord. Open the heavenly portals. Open the windows of your presence, Lord, upon us. Hallelujah. We praise you. We praise you. Lord, I pray everyone that is connected right now. Lord, I pray that will come under the presence of the Holy Ghost, the presence of the Holy Spirit of the Most High God. Lord, I plead your blood over this telecast. I plead the blood of Yahushua HaMashiach. Lord, over the frequency, over the radio wave, over the resonance that is entering into the hearts through the ear of your people. Lord, let it be anointed. Lord, let it be inundated with the presence of the Holy Spirit of the Most High God. This morning, Lord, you will break your word. When you break the word, light is dispensed and darkness is pierced brutally. It is expelled out, Lord God. Hallelujah. Lord, I pray, hallelujah. Layer upon layers, Lord, you place the truth of the word of God. You cause us go from one fraction of glory to the other. Lord, you give us the feet of hind so that we climb up the mountain of spices and Lord, we draw closer to you. Lord, we pursue you this morning. We pursue your sweet presence. Hallelujah. Lord, we pursue your presence. Lord, we pursue. Lord, with all diligence, we pursue your presence. Hallelujah. All we need is your presence. All we need, Lord, is your presence, is an audience with the King of the universe. Lord Jesus, allow our hearts to nestle in your presence. Hallelujah. Right in the center of your palm, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Spread your wings over us. Spread your wings of glory this morning over your people. I pray, Lord. Spread your wings of glory. Spread your wings of glory. Hallelujah. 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 Yesu ka lahu kisi murde ka nahi, kisi papi ka nahi, balki paak Yehovah ka hai. यीशु का लहू किसी मुर्दे का नहीं किसी पापी का नहीं बल्कि पाक यहोवा का है बल्कि पाक
यहोवा का है। गाइए, यीशु के लहू में नहाए, यीशु के लहू में नहाए, यीशु के लहू में नहाए। जीना सिखाता है, यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, वो ही बचाता है, वो ही बचाता है। हालेलुया लॉर्ड, लॉर्ड जीसस, लेट योर होली स्पिरिट, लेट योर होली स्पिरिट टेक चार्ज लॉर्ड ऑफ दिस फेलोशिप दैट वी आर हैविंग नाउ। योर होली स्पिरिट विल टेक चार्ज ऑफ दिस फेलोशिप लॉर्ड, लेट योर होली स्पिरिट टेक चार्ज, होली स्पिरिट टेक चार्ज, हालेलुया, इन द नेम ऑफ यहोशुआ हमशियाक, आमेन, हालेलुया, हालेलुया। मैंने जैसे आपने फेसबुक में देखा होगा, आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट समथिंग वेरी वेरी पावरफुल, समथिंग वेरी वेरी यूनिक फ्रॉम द वर्ड ऑफ गॉड, और मैं आशा रखता हूं कि आपको परमेश्वर एनलाइटन करेगा, परमेश्वर का आत्मा आपके इनवर्ड पार्ट्स में विजडम और अंडरस्टैंडिंग डालेगा, एंड यू विल सी द वंडरस थिंग्स दैट आर अंडरलाइंड इन द वर्ड ऑफ द लॉर्ड। एज डेविड सेज, ओपन माय आईज दैट आई मे सी द वंडरस थिंग्स दैट आर अंडरलाइंड इन योर वर्ड। तो मैं आपको बता रहा था पिछले दो तीन सेशंस जो हम कर रहे थे, वी वर टॉकिंग अबाउट मनस्से, मनस्से एन ईवल किंग हु चेंज द डेस्टिनी ऑफ द एंटायर नेशन। तो मैंने आपको बताया कि मनस्से के जो सिन थे, पाप थे, बहुत ही ग्रोस थे, बहुत ही डीप सिन उसने किए, इनिक्विटीज, एंड ही प्रवोक द लॉर्ड गॉड टू सच एक्सट्रीम एंगर दैट द लॉर्ड गॉड गेव द होल नेशन इन टू द हैंड्स ऑफ द एनिमीज, और उसके नाकों के अंदर, नथनों में, नाक के अंदर जंजीरें डाल के उसे गुलाम बना के ले गए। तो मैं बता रहा था कि उसके जो गुनाह थे उनमें से टॉप मोस्ट गुनाह थे कि मनस्से बिल्ट हाई प्लेसेस, ही बिल्ट हाई प्लेसेस, उसके बाप ने जिन जिन ऊंचे स्थानों को ढा दिया उन सभी ऊंचे स्थानों को उसने बनाया, प्लस उसने बहुत और ऊंचे स्थान बनाए, टेम्पल्स बनाए, और उसने यहोवा परमेश्वर के पवित्र टेम्पल के अंदर शैतानी मूर्तियां स्थापित की और छोटे छोटे टेम्पल और बनाए। आपको मैंने वचन दिए थे सेकंड क्रॉनिकल्स 20, सेकंड क्रॉनिकल्स दूसरा इतिहास 33:3, दूसरा राजा 21:3, दूसरा राजा 21 अध्याय और दूसरा इतिहास 33 अध्याय में आप देखते हैं कि वो हाई प्लेसेस बनाता है। These, what is the term for the high places? ये ऊंचे स्थान या जिसे हम high place कहते हैं, ये है क्या? Hebrew में अगर आपने देखा होगा मेरा Facebook पे post, in Hebrew this is called Bama. Bama. Bama means high place. ऊंचे जगहें जहां पे शैतानी आत्माओं को समन किया जाता है, जहां पे जगवेदियां बना के उनको, डीमंस को, बदरुओं को समन किया जाता है, और जहां पे शैतानी रिचुअल किए जाते हैं, शैतानी कुर्बानी और बलिदान चढ़ाए जाते हैं, और दुष्ट आत्माओं की उपासना और पूजा की जाती है। तो उस राजा ने क्या क्या किया, सुनिए। उसने हाई प्लेसेस बनाए, बामा, मेड ऑल्टर टू बाल एंड सेक्रेट पोल्स, बाल और अशेरा, जो मैंने आपको बताया। परमेश्वर का कलाम तीन बातों में समअप करता है। क्या बोलता है परमेश्वर कलाम? द वर्शिप ऑफ बाल, द वर्शिप ऑफ ग्रोब और अश्तुरेत, एंड द वर्शिप ऑफ द प्लैनेट्स। दिस इज थ्री टर्मिनोलॉजीज दैट गॉड यूजेस इन द एंटायर बाइबल। फर्स्ट 39 बुक्स ऑफ द बाइबल, दे रिपीटेडली से
They worship Baal, they worship groves or Ashtoreth, and they worship the zodiac sign. This worship began in Babylon. And this worship is the universal corruption that fell upon the mankind. Pure sansar ke andar duniya mein yehi aradhana worship ki jati hai. Wo duniya ke koi bhi sanskriti ho, koi bhi mazhab ho, kisi bhi culture ke andar dekh le aap. यही है बालीम एंड ग्रोव एंड द प्लैनेट्स, बालीम एंड द ग्रोव एंड द प्लैनेट्स. और ये शुरू हुआ बेबलॉन से. दिस इज द रिलीजन ऑफ बेबलॉन. दिस इज कॉल्ड मिस्ट्री बेबलॉन. दिस इज द ग्रेट डिसेप्शन दैट इज फॉलन अपॉन द होल ह्यूमन रेस. पूरी मानव जाति को जिस धोखे ने ठगा है, जो अंधेरा पूरी मानव जाति के अंदर छाया है, हर कल्चर में, हर संस्कृति में. आप बाइबल का देख लें, सुमेर से, सुमेरियन कल्चर, अकेडियन कल्चर, इजिप्शियन कल्चर, आप हिटियन, गिर्गिसाइट कल्चर, यू टॉक अबाउट मोस्ट एंशंट कल्चर्स, एंड देन टॉक अबाउट ग्रीक कल्चर एंड रोमन कल्चर. जो भी इसके अंदर देवी देवताओं के गॉड एंड गॉडेसेस के पैंथियन हैं, वो सभी बालीम, ग्रोव और वर्शिप ऑफ जोडियक साइन हैं. हालेलुया. बालीम और ग्रोव हैं फर्टिलिटी कल्ट, पुरुष के फालस की, पुरुष के प्रजनन अंग की और औरत के प्रजनन अंग की पूजा है फर्टिलिटी कल्ट. और ये डेमोनिक एंटिटीज की पूजा. हालेलुया. पूरे यही है जो दूसरा कुरिंथियों 4:4 में लिखा है, गॉड ऑफ दिस वर्ल्ड हैज ब्लाइंडेड द आईज ऑफ मैनकाइंड. ही ब्लाइंडेड द आईज ऑफ मैनकाइंड विद दिस बलीम ग्रोव्स एंड द वर्शिप ऑफ प्लेनेट. इसे वर्शिप ऑफ होस्ट ऑफ हेवन कहा गया है. इसने बिल्ट पेगन ऑल्टर्स एंड प्लेस देम इन द टेम्पल. शैतानी उसने ऑल्टर बनाई, चकवेदियां बनाई और यहोवा की हैकल में उन्हें रख दिया. अपने बच्चों को मोलक के आगे सेक्रीफाइस किया. पास दे चिल्ड्रन थ्रू फायर टू गॉड मोलक. मोलक को अपने बच्चे चढ़ा दिए. जो कि आज लोग अबॉर्शन कर रहे हैं, वो भी अपने बच्चे मोलक को चढ़ा रहे हैं. और उसने क्या क्या यूज़ किया, सॉर्सरी यूज़ की, डिविनेशन यूज़ की, निक्रोमेंसी यूज़ की, प्लैनेट वर्शिप यूज़ की, उसने ओमन्स यूज़ किए, हर तरह की शैतानी जादूगरी टूना को इस्तेमाल किया उसने. और उसने क्या किया, प्लेस्ड अशेरा पोल इन द टेम्पल. अश्तोरेथ के पोल, खंबे गाड़े, कहाँ पे, टेम्पल के अंदर. और ट्रेडिशन बताता है, दूसरा राजा 21 का अगर आप 15 पढ़ेंगे, 10 से 15, दूसरा राजा 21 का 10 से 15, यशाया जो खुदा का अजीम खादम था, उसको इसने आरे से चिरवाया है. उल्टा लटका के आरे से चिरा दिया इस राजा ने. और यहोवा परमेश्वर ने क्या किया, दूसरा राजा 21 का 16 वचन है एग्जैक्टली, वो दूसरा राजा 21 का 16, उसने आरे से चिरवा दिया जशाया को, खुदावंद के अजीम बुजुर्ग खादम को. और यहोवा का क्रोध भड़का और यहोवा ने इसराइल को असीरी में भेज दिया. ये लोग ये काम करते थे. आपको मालूम परमेश्वर ने क्या बोला, पढ़िए एक वचन, दूसरा राजा, ध्यान से परमेश्वर के वचन को पढ़िए और प्लीज बीच में कोई टाइप भी करते जाइए परमेश्वर का कलाम. ब्रदर मलकियत गिल करते हैं, प्लीज कोई और भी वॉलंटियर किया करें, परमेश्वर के कलाम को बीच में टाइप करते जाएं, ताकि टाइमलाइन में लोगों को पता लगता जाए कौन कौन सा वचन है. दूसरा राजा, उसका मैं 12 वचन से आपके लिए पढ़ता हूं एक वचन, दूसरा राजा 12, 2 Kings chapter number 12. हालेलुया. दूसरा राजा 12 अध्याय, और मैं आपके लिए पढ़ता हूँ वर्स नंबर 3 पढ़ता हूँ. पहले मैं पढ़ता हूँ वर्स नंबर 2. एंड जेहोआश डिड व्हाट वाज राइट इन द आईज ऑफ द लॉर्ड ऑल हिज डेज, बिकॉज जेहोआदा द प्रीस्ट इंस्ट्रक्टेड हिम. यहाँ पे एक राजा की बात है जो बहुत यंग राजा बनता है और वो अच्छे काम करता है,
दूसरा राजा 12 अध्याय का 2 और 3 वचन अब पढ़ता हूं। Nevertheless, the high places were not taken away. The people continued to sacrifice and make offering on the high places. यहां पे क्या लिखा है? यहां पे लिखा है दूसरा राजा 12:3 में, इस राजा ने सुधार तो किए लेकिन हाई प्लेसेस को ढाया नहीं। हाई प्लेसेस क्या है? इसे हिब्रू में कहा जाता है बामा। हाई प्लेसेस ऊंचे स्थानों पे जाके जानवरों की कुर्बानियां देना, जगवेदी बनाना और लहू का अर्घ देना और शैतानी पूजा करना। हालेलुया। और मैं पढ़ता हूं आपके लिए कुछ वचन और। हालेलुया। अगर आप पढ़ेंगे दूसरा राजा उसका 14:4 यहां पे भी क्या लिखा है? बट द हाई प्लेसेस वर नॉट रिमूव्ड, पीपल स्टिल सैक्रिफाइस्ड एंड मेड ऑफरिंग ऑन द हाई प्लेसेस। दूसरा राजा 14:4 में भी यही बात लिखी है। ये बामा है, यहोवा परमेश्वर ने बामा पे, यहोवा परमेश्वर ने कहा ये अबोमिनेशन है। हाई प्लेसेस आर एन अबोमिनेशन अन टू द लॉर्ड। ये शैतानी पूजा, शैतानी आराधना करने की जगहें हैं और यहोवा परमेश्वर नहीं चाहता था कि इन हाई प्लेसेस के ऊपर कुर्बानियां दी जाएं। आपको मालूम यहोवा परमेश्वर ने इज़राइल को, क्योंकि वो ये काम करते रहे और दुष्ट राजा जिसके विषय में मैंने कल आपको 3 सेशन में बताया, मनस्से के पापों के विषय में, यहोवा परमेश्वर को उन्होंने क्रोध दिलाया इन कामों के द्वारा। और आपको मालूम परमेश्वर के वचन में क्या लिखा है? परमेश्वर का वचन पढ़िए आप ध्यान से। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। देखें प्रभु क्या कहता है, पढ़िए यिर्मयाह नबी की पुस्तक, बुक ऑफ यिर्मयाह चैप्टर नंबर 3। यिर्मयाह नबी की पुस्तक निकालिए, उसका 3 अध्याय, और मैं आपके लिए पढ़ता हूं कुछ वचन। द लॉर्ड सेड टू मी इन द डेज ऑफ किंग जोसाया, हैव यू सीन व्हाट शी डिड दैट फेथलेस वन इज़राइल, हाउ शी वेंट अप ऑन एवरी हाई हिल एंड अंडर एवरी ग्रीन ट्री एंड देयर प्लेड होर। प्रभु यहोवा क्या कहता है कि क्या तूने देखा इज़राइल के विषय में, उसने क्या किया? इज़राइल एक स्त्री है, वो पहाड़ों पे गई, ऊंचे स्थानों पे गई और हर एक वृक्ष के नीचे, हालेलुया, थैंक यू जीसस, हर एक वृक्ष के नीचे गई वो, हालेलुया। सिस्टर रेणु सिंह, अब मैं आपको इनवाइट नहीं भेज पा रहा हूं, कोई रेणु सिंह जी को इनवाइट भेजिए प्लीज, माय फोन इज नॉट लेटिंग मी सेंड हर एन इनवाइट। तो सुनिए ध्यान से, ओवर यहां पे लिखा हाउ शी वेंट अप ऑन हाई हिल एंड अंडर ग्रीन ट्री एंड देयर प्लेड हार्लट। ये क्या है? हाई हिल के ऊपर ऑल्टर बनाना और ट्री के नीचे जाके अश्तोरेत की वर्शिप करना, अशेरा गॉडेस की, पुरुष के प्रजनन अंग की पूजा करना, स्त्री के प्रजनन अंग की पूजा करना, प्लेड हार्लट। और क्या लिखा है? एंड आई थॉट आफ्टर शी हैड डन ऑल दिस शी विल रिटर्न टू मी, बट शी डिड नॉट रिटर्न टू मी, एंड हर ट्रेचरस सिस्टर जूडा सॉ इट, एंड शी सॉ दैट फॉर ऑल द अडल्ट्रीज ऑफ द फेथलेस वन ऑफ इज़राइल आई हैड सेंट हर अवे विद अ डिक्री ऑफ डिवोर्स। यहोवा क्या कहता है? यहोवा कहता है मैंने उसे त्याग पत्र दे दिया, आई डिवोर्स्ड हर, मैंने डिवोर्स कर दिया, त्याग दिया। क्या कहता प्रभु इसी के 23 वचन में? ट्रूली द हिल्स आर डिल्यूजन, पहाड़ की चोटियां क्या हैं? डिल्यूजन है, धोखा है। द ऑर्जीज ऑन द माउंटेन, ये क्या करते थे पहाड़ों पे? ये लोग पहाड़ों पे जाते थे और पहाड़ों पे जाके जगवेदी बना के, हाई प्लेस बना के बालीमों की पूजा करते थे
और ट्रीज के नीचे ग्रोव बना के अष्टोरेत देवी की पूजा करते थे, और ये वहां पे ऑर्जीज करते थे, गंदे काम करते थे, सेक्सुअल इमोरालिटी करते थे, नंगे होके ओपन सेक्स करते थे उन देवी देवताओं की पूजा करते हुए, बाल की और ग्रोव की पूजा करते हुए ऑर्जीज करते थे, और ये बाइबल में लिखा है प्लेनेट की वर्शिप करते थे। दिस वॉज अ सिवियर अबोमिनेशन इन द आईज ऑफ द लॉर्ड। तो यहोवा ने इसराइल को त्याग पत्र दे दिया, डिवोर्स कर दिया, शत्रुओं के हवाले कर दिया। यहोवा ने शत्रुओं को उभारा कि शत्रु इसराइल के ऊपर आक्रमण करके आएं और इसराइल को गुलाम बना के ले जाएं। जिन देवी देवताओं की शैतानी पूजा ये लोग करते थे, उन्हीं देशों के हवाले यहोवा ने इसराइल को किया ताकि वहां जाके उन्हीं की पूजा करें। हालेलुया। पढ़ के देखें कलाम को गहराई से भाई और बहनों, आपको परमेश्वर के कलाम के सत्य का पता लगेगा और आप जानेंगे प्रभु यहोवा को। प्रभु यहोवा कौन है, प्रभु यहोवा का स्वभाव क्या है, प्रभु यहोवा कितना अजीम और पवित्र है, प्रभु यहोवा की विधियां क्या हैं, उसके हुक्म क्या हैं, उसके मार्ग क्या हैं, प्रभु यहोवा हमारे से क्या चाहता है। भाई और बहनों, आज लोगों में वफादारी नहीं है, फेथफुल नहीं है लोग इतनी चतुराई और चालाकी से पेश आते हैं, परमेश्वर के दासों के साथ गेम खेलते हैं और सोचते हैं कि परमेश्वर का कोई भी जस्टिस है ही नहीं। परमेश्वर की एक न्याय प्रणाली है भाई और बहनों। आप जो कुछ कर रहे हो ना, जो बीज बो रहे हो, वो आपकी झोली में आएंगे, वो फल बन के आएंगे और आपको भोगने पड़ेंगे वो। हालेलुया। तो भाई और बहनों, मैं आपको बताना चाहता हूं, सुनिए पढ़िए ध्यान से। ये जो हाई प्लेसेस हैं, यहोवा ने इनको कहा ये ढा दी जाएं, और ये हाई प्लेसेस यहोवा की नजर में अबॉमिनेशन है। ये हाई प्लेसेस बामा, इनसे परमेश्वर घृणा करता है। इनके ऊपर की जाने वाली उपासना शैतानी उपासना है। इसके ऊपर बाल की पूजा, अश्तोरेत की पूजा, और इसके ऊपर प्लेनेट की पूजा की जाती है जो पूरी दुनिया में घूमी हुई है। किसी संस्कृति को, किसी देश को देख लीजिए, बेबलोन से निकली पूजा है पूरी दुनिया में। बाइबल के अंदर दो शहर हैं, एक है बेबलोन जिसे निमरोद निमरोद बना रहा है। निमरोद ही एंटी क्राइस्ट होगा, वही आ रहा है वापस, वही आत्मा जो दुनिया का सबसे पहला ग्लोबल डिक्टेटर है, जो पूरी दुनिया को इकट्ठा किया उसने और यहोवा के विरुद्ध खड़े हुए, और वो क्या कहते हैं, हम अपने लिए नगर बनाएंगे, हम अपना नाम करेंगे, हम तितर बितर नहीं होंगे। वो यहोवा को क्रोध दिला रहे हैं और यहोवा को ललकार रहे हैं। यहोवा ने आदम की जात को आशीष देके ये कहा, फलो फूलो, पृथ्वी को भरो, पूरी पृथ्वी को भर डालो। तो वो कह रहे हैं हम तितर बितर नहीं होंगे, हम संगठित रहेंगे एक जगह, और वो कह रहे हैं हम अपने लिए नाम करें। आपको भानु नाम के लिए वर्ड क्या है हिब्रू में, शेम। शेम का मतलब नाम, शेम का मतलब है अथॉरिटी, द अथॉरिटी ऑफ गॉड। परमेश्वर, परमेश्वर के सिवा और किसी की कोई अथॉरिटी नहीं है, परमेश्वर अथॉरिटी है। लेकिन वो अपने लिए अपना नाम करना चाहते हैं, अपना नाम। आज भी बहुत सी सेवकाइयां, बहुत से प्रचारक, बहुत से सो कॉल्ड प्रॉफिट, सो कॉल्ड अपोसल्स, वो अपना हशेम करना चाहते हैं, अपना नाम, अपना ट्रेडमार्क बनाना चाहते हैं, अपनी कॉरपोरेशन चलाना चाहते हैं, अपनी मर्चेंडाइजिंग करना चाहते हैं। यहोवा के नाम को ऊंचा नहीं करना चाहते। यहोवा के नाम को लेके शुरू करते हैं कई बार, लेकिन यहोवा का नाम, प्रभु यीशु मसीह का नाम खो जाता है कहीं। बहुत सारी मिनिस्ट्रियां, भाई और बहनों, मैं पता नहीं क्यों अपनी आत्मा में मैं ये अच्छा नहीं समझता कि कोई मिनिस्ट्री मनुष्य के नाम से हो। पास्टर विनोद मिनिस्ट्रीज, आई रियली डोंट फील सो कंफर्टेबल। आप बोलेंगे जी बेनी हिन मिनिस्ट्रीज हैं, आई डोंट केयर अबाउट एनी वन। आई से वट आई सेंस इन माई स्पिरिट इज राइट। मनुष्य का नाम क्या नाम है भाई, क्यों मनुष्य के नाम को प्रमोट करना, बताइए मुझे। इस पृथ्वी पे
करोड़ों खुदावन के अजीम बंदे आए चले गए। वो उनमें से कई करोड़ों को तो आप जानते भी नहीं होंगे। क्यों अपने नाम के इर्द गिर्द कि वाई योर नेम, वाई टेल मी, हमारा नाम प्रभु के नाम में मर्ज हो जाए, हम खत्म हो जाएं, प्रभु दिखाई दे, हमारा सेल्फ पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो जाए। यही तो बाइबल के अंदर पूरी बातचीत है कि हमारा सेल्फ खत्म हो जाए और प्रभु का नाम ऊंचा हो। हालेलुया। एक ही नाम है और कोई नाम नहीं है, तो दूसरे नाम रखने की जरूरत नहीं है भाइयों। हालेलुया। उसी नाम को ऊंचा करना जो नाम सब नामों से श्रेष्ठ है, जो यीशु मसीह को पिता ने दिया है। और प्रेरितों के काम 4:12 में जो पृथ्वी के नीचे सबसे बड़ा नाम है, यीशु मसीह नासरी का नाम। हालेलुया। उसे ऊंचा करें, उसी की मिनिस्ट्री है, उसी के नाम में सब कुछ है। हालेलुया। हालेलुया। तो भाई और बहनों सुनिए ध्यान से, प्रभु यहोवा, यहोवा परमेश्वर इसराइलियों से कहता है कि ऊंचे स्थानों के ऊपर कुर्बानी नहीं चढ़ाना, ये मेरी नजर में घृणित है। दिस इज एन अबॉमिनेशन इन माई साइट। डू नॉट सेक्रीफाइस ऑन हाई प्लेसेस, एंड हाई प्लेसेस आर कॉल्ड बामा बिकॉज दे वर्शिप ऑन बामा। वो बामा पे जाके क्या करते थे, शैतानी पूजा करते थे। तो यहोवा परमेश्वर ने उन्हें डिवोर्स कर दिया। पढ़ लीजिए यर्मिया 3 में, यहोवा परमेश्वर कहता आई डिवोर्स देम, मैंने उन्हें त्याग दिया क्योंकि वो मेरी ओर मुड़े नहीं। वो बामा पे जाके शैतानी पूजाएं करते रहे, तो प्रभु यहोवा कहता मैंने उन्हें त्याग दिया। हालेलुया। आपको मालूम प्रभु यहोवा ने क्या विधान दिया था, क्या आज्ञा दी थी? पढ़िए एक वचन, जब कुर्बानियां चढ़ानी है प्रभु यहोवा को, बलिदान चढ़ाने हैं प्रभु यहोवा को, उसकी विधि प्रभु ने बताई। आज आपको मालूम मसीहत में हर एक बंदा अपनी मर्जी से चलना चाह रहा है। मसीहत के अंदर क्रिश्चियनिटी में कैओस पता क्यों है? क्योंकि हर कोई अपनी मर्जी कर रहा है। वचन के अनुसार, वचन के खोजी नहीं है लोग। बस किसी फेमस प्रीचर को देखा, उसने जो कोटेशन दी है उठाई, फेसबुक पे चेप दी, ये भी नहीं रिसर्च किया कि ये वचन के अनुसार सही है या नहीं है। मोटिवेशनल स्क्रिप्चर उठाए, बाइबल में बहुत से मोटिवेशनल स्क्रिप्चर्स हैं, बाइबल में 6,000 प्रोमिसेज हैं। आप प्रॉमिस को निकाल के डाल रहे हो अपनी फेसबुक पे, लेकिन ये नहीं देख रहे कि उस प्रॉमिस के संग कंडीशन क्या है। वो वायदा प्रभु करता है लेकिन किनके संग कर रहा है, उसकी शर्तें क्या है, मनुष्य का जीवन कैसा होना चाहिए, किस सूरत में वो प्रभु का वायदा पूरा होगा, वो नहीं बता रहे। केवल वो प्रॉमिस जिसके अंदर खूबसूरत बढ़िया बातें लिखी हैं वो निकाल के डाल रहे हैं। वो नहीं डाल रहे कि उसकी शर्तें क्या है। हालेलुया। तो भाई और बहनों ये अधूरा सत्य, अधूरे सत्य का प्रचार बहुत डेंजरस है। पूरे कलाम की गहराई में जाके, उसकी तह में जाके वचन को समझना जरूरी है। अब समय आ गया कि लोगों को कलाम की गहराई में उतरना चाहिए। ये जुमले बढ़िया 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 कोटेशंस, एक आयत कहीं से निकाली, जैसे हजाई में प्रभु कहता आज से मैं तुझे बरकत दूंगा, तो वो डाल देते आज से मैं तुझे बरकत दूंगा। ये एक विचक्राफ्ट की तरह यूज होता है। लोग डालते हैं जी ये चीज मैंने दर्शन देखा, उसने इतने लोगों को भेजा, उसको गाड़ी मिल गई, और दूसरे ने किसी को भेजा, उसका बेटा ठीक हो गया, उसने इतनों को भेजा, उसको नया मकान मिल गया, आप ये चेन मत तोड़िए, इसे भेजते जाइए, जीसस उस पर अभी। ये क्या है, ये टेल मी व्हाट इट इज, दिस इज नॉट गॉड्स वर्ल्ड, ये परमेश्वर का मार्ग नहीं है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? परमेश्वर आपको आशीष देगा आप जब ओबे करेंगे परमेश्वर को, परमेश्वर की आज्ञाओं में चलेंगे, परमेश्वर को जीवन समर्पित करेंगे, क्रूस उठाएंगे, सकरे मार्ग से चलेंगे, पाप अधर्म गंदे काम छोड़ेंगे, अपने आप को क्रूस पे चढ़ाएंगे, तब उसकी ब्लेसिंग आएंगी आपके ऊपर। ये बढ़िया बढ़िया कोटेशन पादरियों की अमरीका से कहीं से डालने से कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं हुआ है अभी तक, देख लीजिए। तो भाई और बहनों समय है सच्चे कलाम की ओर मुड़िए, खोजिए, रिसर्च कीजिए वचन को और फिर वचन प्रचार कीजिए। बहुत सारे लोग
वचन जानते भी नहीं, प्रभु को जानते भी नहीं है और प्रचार कर रहे हैं। सुनिए ध्यान से, प्रभु यहोवा ने बामा पे आराधना करने के लिए मना किया था कि बामा पे आराधना नहीं करना। समझ रहे हैं मेरी बात? उच्च हाई प्लेसेस पे प्रभु ने कहा दिस इज एन अबोमिनेशन। हाई प्लेसेस पे शैतानी पूजाएं की जाती थी, मैंने आपको बताया, बालों की और अश्तोरेत की और द होस्ट ऑफ हेवन जिसे हम प्लैनेट्स बोलते हैं, उनकी पूजा की जाती थी। आपको मालूम, मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। जब जब इसराइल पाप में गिरता रहा, बदकारी में गिरता रहा, जब जब इसराइल गंदे कामों में गिरता रहा, हालेलुया, तब तब आपको मालूम क्या हुआ? परमेश्वर ने एक गोत्र चुन लिया अपने लिए। असल में अगर आप देखेंगे कलाम को, परमेश्वर ने पूरे के पूरे इसराइल को चुना था। परमेश्वर ने इसराइल से कहा था निर्गमन की पुस्तक में, यू आर रॉयल प्रीस्टहुड टू मी, तुम सारे के सारे मेरे लिए किंग हो और प्रीस्ट हो। इसराइल का फंक्शन था टू मिनिस्टर बिफोर द लॉर्ड एज अ प्रीस्ट। पूरे इसराइल को इब्राहिम में से प्रभु ने इसलिए निकाला कि इसराइल देश यहोवा के आगे याजक बने, पुरोहित बने, पूरा देश। लेकिन इसराइल ने नहीं चाहा। तब प्रभु ने उनको सेकंड ऑफर दिया। प्रभु ने कहा अगर तुम सबके सब मेरे याजक नहीं बनना चाहते तो अपने पहलौठे को मेरा याजक बनाओ, मुझे दे दो अपना पहलौठा। जो आपकी मैट्रिक्स, आपकी औरत की मैट्रिक्स खोल के बाहर आता, वो पहलौठा मुझे दो। लेकिन उसमें भी इसराइल राजी नहीं हुआ। तो प्रभु ने कहा कि अपने पहलौठे को रिडीम कर लेना, उसकी मूल्य दे देना और उसे रिडीम कर लेना। पहलौठे यहोवा के हैं, लेकिन प्रभु ने कहा उसे रिडीम कर लेना। फिर प्रभु ने इसराइल के लिए क्या सोचा कि इसराइल के 12 गोत्रों में से एक गोत्र अपने लिए अलग कर लूं। तो उसने लावियों को अलग कर लिया, लीवाइट को। लेवी जो है वो लीहा से निकला बेटा है याकूब का। उस बेटे में से जो वंश निकला वो यहोवा ने कहा तुम मेरी सेवा करोगे। लेवियों में से केवल याजक पैदा होंगे, वो कोई और काम नहीं करेंगे। और यहूदा में से राजा पैदा होंगे। तो लेवियों का गोत्र यहोवा ने कहा यू आर कोदशीम। कोदशीम का मतलब यू आर सेट अपार्ट, तुम मेरे हो, तुम मेरे लिए अलग कर दिए गए हो, तुम मेरी ही उपासना और सेवा करोगे। यह विधान यहोवा परमेश्वर ने दिया। तो लेवियों में से आप देखते हैं कि हारून था, वो दोनों लेवी के बेटे थे, लेवियों के गोत्र में से निकले थे। लेवियों में से चौथी पीढ़ी थे मूसा और हारून। हारून के घराने में से याजक पैदा होंगे। लेकिन अब वचन को पढ़ के देखें, हम पढ़ते हैं पहला सैमुअल 3 अध्याय में, लेवियों के घराने में से याजक है एली, ठीक है, और शिलो में यहोवा परमेश्वर की हैकल है। लेकिन क्या हो गया, जो हारून के गोत्र की लेवियों की जो प्रीस्टहुड है, लेविटिकल प्रीस्टहुड, वो बार बार पाप में गिरती है। वचन पढ़ के देखिए आप, लेविटिकल प्रीस्टहुड जब पाप में गिर जाए, बदकारी में गिर जाए, गंदे कामों में गिर जाए, तो क्या होगा? क्या यहोवा की उपासना करने के लिए कोई याजक नहीं रहेगा? क्या यहोवा परमेश्वर की सेवा बंद हो जाएगी? क्या यहोवा परमेश्वर की हैकल को फिर ताला लग जाएगा अगर लेवियों में से लेवियों के गोत्र पाप में गिर जाएं? तो देखिए यहाँ पे लेवियों का गोत्र पाप में गिर गया। सबसे पहली जो स्पिरिचुअल करप्शन आई, रूहानी गंदगी आई, वो पढ़िए पहला सैमुअल 2:12 वचन। क्या लिखा वहां पे? एली के बच्चों के विषय में लिखा है, लिखा एली के बच्चे जो थे दुष्ट थे। इंस्टीट्यूशन जो है वो करप्ट हो जाए, जब वर्शिप का इंस्टीट्यूशन करप्ट हो जाएगा, भ्रष्ट हो जाएगा, करप्शन आ जाएगी उसके अंदर। आपको मालूम होता क्या है, शैतान करता क्या है? कोई एक खुदा का बंदा उठता है, प्रभु उसे खड़ा करता है, प्रभु उसके चेहरे पे चमकने लगता है, तो प्रभु का आत्मा उसके ऊपर उतरता है, प्रभु उसके द्वारा काम करता है, तो वो मशहूर होने लगता है, लोग उसके इर्द गिर्द इकट्ठा होने लगते हैं,
बहुत सारा पैसा आने लगता है, बहुत सारा नाम होने लगता है, चर्चा होने लगता है, फिर शैतान आ जाता है धीरे धीरे। वो पैसा और वो जो वाहवाही होती है उस पास्टर की, आपको मालूम क्या क्या होता, क्या क्या है, क्या होता है कि जब पावर आ जाती है बहुत ज़्यादा, और वेल्थ आ जाती है और फेम आ जाता, पावर वेल्थ एंड फेम दे बिकम वेरी वेरी डिस्ट्रक्टिव। तो क्या करेगा वो शैतान, कैसे आएगा? या तो वो उस प्रचारक को वो अपनी पावर को अब्यूज़ करेगा। अगर कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, अगर जीवन क्रूज पे चढ़ाया गया नहीं है, अगर वो स्ट्रेट गेट से जाने वाला व्यक्ति नहीं है, अगर वो सकरे पथ पे प्रतिदिन नहीं चलेगा, तो वो अपनी पावर को अब्यूज़ करेगा। तो पावर को अब्यूज़ कैसे करेगा? मनी को मिसअप्रोप्रिएट करेगा, पैसे का दुरुपयोग होगा वहाँ पे। फिर दूसरी चीज़ वहाँ पे क्या होगी, पोटेंशियली वहाँ पे सेक्सुअल इमोरालिटी आएगी। ही विल फॉल फॉर वेमेन, फॉल फॉर गर्ल्स, फॉल फॉर लेडीज, सेक्सुअल परवर्जन आएगी। अगर मान लो ये दोनों चीज़ों में वो विजयी हो गया, सेक्सुअली परवर्ट नहीं हुआ और पैसे को अब्यूज़ नहीं किया और पावर को अब्यूज़ नहीं किया, अपने नाम को बड़ा करने की होड़ होती है, मैं बहुत बड़ा खादिम हूँ, मैं बहुत अभिषिक्त पास्टर हूँ, हमारी जो चर्च है एशिया से सबसे बड़ी चर्च है। भाई आपको किसने दिया ये अधिकार मेजरमेंट करने का? ये मेजरमेंट करने का अधिकार प्रभु के पास है। प्रकाशित वाक्य में लिखा है वो स्वर्गदूत को भेज रहा है, वो रीड के संग मिनती कर रहा है कौन कितना है। और वचन में लिखा है प्रभु का हाथ लिखता है दीवार के ऊपर, आके तोलता है वो, मने मने तकेल उपसरीन, तू तोला गया और कम पाया गया, तेरा राज्य ले लिया गया, दूसरे को दे दिया गया। अगर आप डींगे मारते हो, बड़ी बड़ी बातें अपने विषय में बोलते हो, तो समझ लो कि शैतान आपके इर्द गिर्द रोम कर रहा है। अगर वो बच जाएगा फाइनेंशियल अब्यूज, फाइनेंसेस को अब्यूज करने से या सेक्सुअल अब्यूज करने से बच गया, तो वो तीसरी चीज में शैतान जो उसे अजमाएगा वो हेरेटिकल टीचिंग लेके आएगा, वो परमेश्वर के कलाम की शिक्षा को, शैतानी शिक्षा लेके आएगा। वो हिस्ट्री मैंने पढ़ी है भाई और बहनों, चर्च हिस्ट्री का अध्ययन करता हूं मैं, मैंने बड़े बड़े अजीम खादमों की लाइफ बायोग्राफीज पढ़ी हैं, रिसर्च करता हूं मैं, इसलिए बताता हूं आपको बातें। यही तीन ट्रैप होते हैं। करप्शन आती है, कब आती है? जब आप यहोवा के घर को इंस्टीट्यूशन बना देते हो। यहोवा का घर इंस्टीट्यूशन नहीं है, यीशु मसीह का राज्य है, यीशु मसीह की कलीसिया भाई और बहनों ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये ऑर्गेनिज्म है। जब आप इसे ऑर्गेनाइजेशनली ट्रीट करते हो तब आप अंधे हो जाते हो, आपको पता नहीं लगता कि कलीसिया की नेचर क्या है। प्रभु यीशु मसीह की कलीसिया लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हम इसके अंदर लिविंग टिश्यूज हैं, लिविंग सेल्स हैं, एक दूसरे के संग जुड़े हुए हैं, हम जिंदा पत्थर हैं, ये स्पिरिचुअल हैबिटेशन है। इसका ऑर्गेनाइजेशनल, इंडस्ट्रियलाइजेशनल, इंस्टीट्यूशनलाइजेशनल नहीं करना चाहिए। तो जब जब चर्च भ्रष्ट होती है, जब जब खादम भ्रष्ट होते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा है पहला सैमुअल 2:12 में, एली के बच्चों के विषय में, पहला सैमुअल 2:22 में पढ़ के देखिए, एली के बच्चे औरतों के संग सेक्स करते हैं हैकल में, एली के बच्चे परमेश्वर को चढ़ाए जाने वाली भेंटों को अशुद्ध करते हैं और एली उन्हें रोकता नहीं है, पूरी की पूरी मंडली भ्रष्ट हो जाती है। और प्रभु यहोवा क्या करता है? प्रभु यहोवा, वचन में लिखा है, एक लड़के को, एक बच्चे को, हालेलुया, जो एक बांज औरत की कोख से निकलता है, हन्ना की कोख से, जिसका नाम सैमुएल है, उसे अपनी हैकल में तैयार कर रहा है। यहोवा परमेश्वर ने बातें करनी एली से बंद कर दी है। यहोवा परमेश्वर ने उसी समय एली को बता दिया कि मैंने तुझे और तेरे घराने को त्याग दिया, लेकिन एली को समझ नहीं आया। जब यहोवा छोटे बच्चे से बातें कर रहा है, उसे पुकार रहा है, सैमुएल वचन में लिखा है परमेश्वर के अहद के संदूक के पास लेटता था, हालेलुया, कहां लेटता था? यहोवा परमेश्वर के अहद के संदूक के पास, और एली बाहर कमरे में। सैमुएल
परमेश्वर के ऐद के संदूक के पास लेटा रहता था, और यहोवा परमेश्वर अब एली को आवाज नहीं लगाता, यहोवा परमेश्वर अब सैमुएल को आवाज लगाता है। हालेलुया। पढ़ लीजिए पहला, एक्सक्यूज मी, पहला सैमुएल 3 अध्याय। मैं पढ़ता हूं आपके लिए वचन, पहला सैमुएल 3 अध्याय पहले वचन से। Now the boy Samuel was ministering to the Lord in the presence of Eli, and the word of the Lord was rare in those days, and there were no frequent visions. क्योंकि आत्मिक पतन हो चुका है इज़राइल का, क्योंकि जो याजक के बेटे हैं वो गंदे काम कर रहे हैं, क्योंकि ये जो टेम्पल है यहोवा का शिलो में भ्रष्ट हो चुका है, यहोवा की हजूरी जा रही है धीरे धीरे करके यहां से, तो कोई भी प्रभु का कलाम नहीं आ रहा इनके पास, यहोवा का कलाम नहीं है। लेकिन धर्म जरूर चल रहा है, यहूदी धर्म चला रहे हैं वो पूरा। कई बार चर्च के अंदर कोई जिंदा कलाम नहीं होता प्रभु का, लेकिन ईसाई धर्म चल रहा होता है। वो चलाते रहो आप, वो आप बड़े आराम से चला सकते हो, ढोलक बजाओ, भजन गाओ और जो मर्जी करो। लेकिन यहां पे क्या लिखा है, प्रभु का कलाम नहीं था जो स्वर्ग से उतरता है, और कोई दर्शन भी नहीं था। एट दैट टाइम ईलाई हुज आई साइट हैड बिगन टू ग्रो डिम सो दैट ही कुड नॉट सी। देखिए, जो कौम का स्पिरिचुअल लीडर है, जो पूरी कौम का पैट्रियार्क है, उसको दिखाई नहीं दे रहा है। केवल फिजिकल बात नहीं है, फिजिकल आंखों का डिमनेस नहीं है, ये स्पिरिचुअल रियलिटी है। उसको कुछ नहीं दिख रहा, वो अंधा हो चुका है, और वो लेटा हुआ, लेइंग डाउन इन हिज ओन प्लेस, वो अपने कमरे में लेटा है। अब तीसरा वचन पढ़ें, द लैम्प ऑफ गॉड हैड नॉट येट गॉन आउट, यहोवा का चिराग अभी बुझा नहीं है, एंड सैमुअल वॉज लाइंग डाउन इन द टेम्पल ऑफ द लॉर्ड वेयर द आर्क ऑफ गॉड वॉज। कहाँ लेटा है सैमुअल? जहां पे यहोवा के ऐद का संदूक है, जहां पे सेनाओं का यहोवा, पवित्र यशस्वी महाप्रतापी यहोवा स्वयं लहू के साय के ऊपर वास करता है, किप्रोथ के ऊपर, प्राश्चित के ढकने के ऊपर वास करता है। हालेलुया। वहां पे सैमुएल लेटा हुआ है, और यहोवा परमेश्वर त्याग रहा है। किसे त्याग रहा है? इज़राइल को, इज़राइल के इस ये लेवियों का घराना है, इसे त्याग रहा है यहोवा। यहोवा ने एली, एली के घराने को त्यागने का मन बना लिया। चौथा अध्याय पढ़ लीजिए, चौथे अध्याय में क्या लिखा है? चौथे अध्याय में लिखा है, यहोवा परमेश्वर शत्रुओं को भेजता है, दुश्मनों को। कब दुश्मन आपके ऊपर चढ़ाई करते हैं? जब यहोवा का हाथ आपसे उठता है। जब यहोवा का हाथ आपसे उठेगा, आपके दुश्मन प्रबल होने लगेंगे। ये निशानी समझ लें, जो बुद्धिमान है वो समझ लेता है। जब पाप में जा रहे हो आप, बलवा कर रहे हो आप, तब यहोवा का हाथ आपसे उठ रहा है। और क्या लिखा है यहां पर? यहां पर लिखा है, चौथा अध्याय पढ़ लें, पहला सैमुएल का चौथा अध्याय, उसमें पढ़ें गौर से। इसराइली लोग ऐद के संदूक को लेके जोर जोर से चिल्लाने लगे लड़ाई के मैदान में। चिल्लाने से कुछ नहीं होता। आप वर्शिप करने जाते हो, जोर जोर से चिल्लाते हो, नाचते हो, हाथ उठाते हो, जीवन में अंदर आपके कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं होगा। देख लीजिए यहाँ पे, शाउट कर रहे थे, चिल्ला रहे थे। ये चौथा अध्याय पढ़ लें, चौथे अध्याय के पहले 5-6 वचन पढ़ लें, इसका 10 वचन पढ़ें। सो द फिलिस्टीन्स फॉट, इज़राइल वाज डिफीटेड, एंड दे फ्लेड, एंड एवरी मैन टू हिज होम, एंड देयर वाज अ वेरी ग्रेट स्लॉटर, 30,000 foot soldier ऑफ इज़राइल फेल, एंड द आर्क ऑफ गॉड वाज कैप्चर्ड, एंड 2 sons ऑफ ईलाई, होपनी एंड फीनास वर डेड। लड़ाई इतनी भयंकर हुई, वो ऐद का संदूक लेके जयकारे लगा रहे थे, हालेलुया जोर जोर से। भाई और बहनों, फूके अगर जयकारे लगा रहे हो ना आप, फूके हाथ उठा रहे हो, फोटे चिल्ला चिल्ला के गीत गा रहे हो, चुपचाप खड़े रहो, निजात के काम देखो, जंग जिन्हा दी लड़दा ये होगा, गीतों से कुछ नहीं होगा। बदला जीवन चाहिए, अंदर से जीवन बदला चाहिए, अंदर से पाप की बीमारी की जड़ें बाहर निकलनी चाहिए, अधर्म बदकारी यहोवा के विरुद्ध बलवा, यहोवा के मार्गों पे चलना पड़ेगा आपको। भाई और बहनों, सकरे सकरे फाटक से तंग रास्ते पे चलना पड़ेगा, क्रूस उठाना पड़ेगा, अपने शरीर की अभिलाषाओं को क्रूस पे चढ़ाना पड़ेगा, तब यहोवा आपकी लड़ाई लड़ेगा। वरना ये झूठे प्रचारक, झूठे नबी, झूठा कलाम देने वाले आपका बीड़ा गर्क करेंगे।
सुन लीजिए सच्चा कलाम, फिलिस्ती ऐद के संदूक को लेकर गए क्योंकि ऐद के संदूक को वो एज अ गुड ओमन यूज करते थे कि वही हमारे लिए तो लड़ेगा यहोवा। क्यों लड़ेगा यहोवा? यहोवा तब लड़ेगा जब आपका जीवन यहोवा की आज्ञाओं में गुंधा हुआ है। सुन लीजिए गौर से, आप जो बड़े बड़े जुमले डालते हो ना फेसबुक पे, बड़े बड़े कोटेशन मोटिवेशनल डालते हो, सुन लो कलाम। गुमराह होने वाले दिल प्रभु की ओर मुड़े, अपना जीवन प्रभु को समर्पित करें, आपके अंदर स्थापित हो यहोवा का राज्य, तब परमेश्वर आपको आशीषित करेगा। प्रभु यहोवा ने ऐद का संदूक दुश्मनों के हवाले कर दिया। एली के बेटे जो याजक थे मर गए, एली भी मर गया, सबको ही मर गए। उसकी एक बहू थी जो यहोवा का डर मानती थी, तो गर्भवती थी, उसको जच्चा की पीड़े लग गई। जब उसे पता लगा यहोवा के ऐद का संदूक चला गया, वो जो ऐद का संदूक है, वाचा का संदूक है, वही तो लाइफ लाइन है इसराइल की। उसी ऐद के संदूक के ऊपर तो लहू उंडेला जाता है, उसी के द्वारा तो पाप ढांके जाते हैं वर्ष, वही तो लाइफ लाइन है, वहां पर तो यहोवा की हजूरी वास करती है, वही तो हमारा जीवन है, उसके अलावा इज़राइल कुछ भी नहीं। ऐद का संदूक हटा दिया जाए तो कुछ भी नहीं है वहां पे, उसी के ऊपर सेनाओं का यहोवा विराजमान है, वही यहोवा की हजूरी है, वही जीवन का आधार है, वही शत्रु ले गए लूट के। तो उसको जच्चा की पीड़े लगी, उसके बेटा पैदा हुआ, उसको दाइयां सांत्वना देती हैं, लेकिन वो खुश नहीं है। वो अपने बेटे का नाम रखती है इखबाड। खबाड का मतलब होता है ग्लोरी, महिमा। इखबाड महिमा चली गई, महिमा चली गई इज़राइल से। इज़राइल की महिमा यहोवा की हजूरी है। बहुत सारे लोगों को मालूम ही नहीं है कि चर्च के अंदर महिमा नहीं है। आपने एक इंस्टीट्यूशन बना दिया चर्च को, एक ऑर्गेनाइजेशन रन कर रहे हो आप, एक इंडस्ट्री है वो चला रहे हो, यहोवा की हजूरी नहीं है। पर लोगों को कोई मायने नहीं रखता इससे, वो मिनिस्ट्री चलाना चाहते हैं अपनी। भाई और बहनों, मेरी कोई मिनिस्ट्री नहीं है, ना मैं कोई मिनिस्ट्री चलाना चाहता हूँ। मैं तो केवल यीशु मसीह का दास हूँ। मेरे जीवन का ध्येय केवल उसकी हजूरी, केवल उसकी हजूरी का पीछा करना है और लोगों को उसकी हजूरी के पीछा करने वाले बनाना है। ऐसे लोग खड़े करना है जो उसकी हजूरी के भूखे और प्यासे हैं, वो लोग जो पवित्र जीवन जीना चाहते हैं, धर्मी जीवन जीना चाहते हैं, वो जो सकरे फाटक से प्रवेश करते हैं, वो जो तंग पथ पे चलने वाले हैं, वो जो क्रूस उठा के अपने शरीर की वासनाओं को प्रतिदिन क्रूस पे चढ़ाते हैं, क्रूसित लोग जो मसीह के लिए जीते हैं, ऐसी फौज खड़ी करना मेरे जीवन का उद्देश्य है और कोई अपना एजेंडा नहीं है। सुन लीजिए ध्यान से मेरी बात, ये सब मिनिस्ट्रियां खत्म हो जाएंगी एक दिन। जो मनुष्य शो बिजनेस कर रहा है ना, शो केसिंग कर रहा है अपनी, सब फिनिश हो जाएगा। केवल ट्रूथ सत्य और कलाम यहोवा का, केवल कलाम खड़ा रहेगा, जो कलाम पे खड़ी सेवकाई वो खड़ी रहेंगी। तो प्रभु यहोवा ने विधान क्या दिया था? प्रभु यहोवा जब अब देखिए, ये इज़राइल के अंदर अब जो लेवी का घराना है, लेवी के घराने की जो प्रीस्टहुड है, हारून की जो याजक की प्रीस्टहुड है, हारून के खानदान में से हारून का पोता है कौन? एली। लेकिन एली मर गया है, एली के बेटे भी मर गए हैं, अब कोई नहीं बचा है। एली के घराने को खत्म कर दिया यहोवा ने। यहोवा को उनकी सेवा पसंद नहीं आई क्योंकि एली के घराने की सेवकाई भ्रष्ट है, करप्ट है, टेंटेड है, पाप में डूबी है, तो प्रभु ने त्याग दिया। तो क्या अब प्रभु के सामने कोई नबी नहीं है? प्रभु के सामने कोई याजक नहीं है? क्या प्रभु की सेवा बंद हो जाएगी? क्या प्रभु के आगे कोई कुर्बानियां नहीं चढ़ाएगा? कदापि नहीं। जब लेवी के खानदान की, हारून के गोत्र की प्रीस्टहुड करप्ट हो जाएगी, तब यहोवा खड़ा करेगा मलकी सिदक सरीखे याजक। सुन लीजिए ध्यान से, मलकी सिदक सरीखे याजक, मलकी सिदक के ऑर्डर के याजक। ये भाई और बहनों लेवी के, इनके अंदर लेवी का खून नहीं है, ये हारून के गोत्र के नहीं होंगे, ये मलकी सिदक सरीखे होंगे। कौन है मलकी सिदक सरीखा याजक?
जो ऐद के संदूक के पास सोता है, छोटा बच्चा है, उसे तैयार कर रहा यहोवा। उसे एली नहीं तैयार कर रहा, एली कुछ नहीं दे रहा उसको, उससे यहोवा डायरेक्ट बातें कर रहा, उसका नाम लेके पुकार रहा है। हालेलुया। जो मलकी सिदक से दिखे याजक हैं, वो मनुष्य के सिखाए नहीं होते, उन्हें यहोवा सिखाता है। मलकी सिदक सरीखा याजक है कौन? सैमुएल। वो लेवियों के गोत्र में से नहीं है। जो इसका घराना है एली का, वो खत्म हो गया, मर गया। हारून की जो, हारून के घराने की जो याजकी सेवा, वो तो खत्म हो गई, यहां पे रुक गई। तो प्रभु किसे खड़ा कर रहा है? हालेलुया। प्रभु खड़ा कर रहा मलकी सिदक सरीखे याजक। ये जो मलकी सिदक के ऑर्डर के याजक हैं, ये बड़े प्रिविलेज्ड हैं, ये बड़े खास याजक हैं। आपको मालूम, अगर आप पढ़ेंगे निर्गमन की पुस्तक, निर्गमन उसका 27 अध्याय, और उसे आप पढ़ेंगे पहले 2 वचन, बल्कि 4 वचन पढ़ें, निर्गमन 27:1-4, प्रभु यहोवा वहां पे आदेश देता है इसराइलियों को कि अगर किसी ने कोई कुर्बानी चढ़ानी है, बकरे, छतरे, मेमने, भेड़, बैल की कोई कुर्बानी प्रभु यहोवा को देनी है, तो वो हैकल में चढ़ाई जाएगी, जो परमेश्वर का हैकल थी शिलो में, उससे पहले जो मूसा का तंबू था, उसके बाद जो हैकल सुलेमान ने बनाई, उसके बाद जो हैकल हेरोदेस ने एम्बेलिश की, क्योंकि सुलेमान की हैकल को नबूकदनेस्सर ने तोड़ दिया, जो हैकल एज़रा नहेमिया ने बनाई, जिसे हेरोदेस ने एम्बेलिश किया बाद में उस हैकल में, और दाऊद के खेमा में जो दाऊद ने तंबू बनाया, सब कुर्बानियां परमेश्वर की हैकल के बाहर जो पीतल की जगवेदी है उसके ऊपर चढ़ाई जाएंगी, ये परमेश्वर का आदेश था। परमेश्वर की टैबरनेकल के बाहर पीतल की जगवेदी पे ही हर कुर्बानी चढ़ाई जाएगी, कोई भी कुर्बानी बाहर नहीं चढ़ाई जा सकती, यह प्रभु ने आदेश दिया था। हालेलुया। यह प्रभु का हुक्म था कि कोई भी कुर्बानी बाहर नहीं चढ़ाई जा सकती। तो अब मुझे बताइए, अब हैकल तो रही नहीं, क्योंकि ऐद का संदूक ही चला गया। जब ऐद का संदूक चला गया, जिसके ऊपर यहोवा की हजूरी विराजमान है, तो अब हैकल के क्या मायने रह गए? जो शिलो के अंदर है, जो शिलो के अंदर अब हैकल है, वो खाली है, क्योंकि प्रभु यहोवा छोड़ गया उसको। आपको मालूम, चर्च तब तक चर्च है जब तक जीसस उसके अंदर है। जब जीसस की, यीशु नासरी की हजूरी नहीं है, तब भाई और बहनों अंदर कुछ भी नहीं है। हालेलुया। तो प्रभु यहोवा का विधान था, हर कुर्बानी वहीं चढ़ाई जाती थी हैकल के बाहर, जो जो तांबे की या पीतल की, जिसे हम बोलते हैं जगवेदी थी, उसके ऊपर। लेकिन प्रभु यहोवा ने क्या विधान दिया, सुने? हालेलुया। जो मलकीसिदक सरीखे याजक हैं, उनके लिए परमेश्वर का अलग विधान है। सुने ध्यान से मेरे संग, एक्सोडस, निर्गमन की पुस्तक निकालिए, एक्सोडस उसका 20 अध्याय, उसका 24 वचन से आपके लिए पढ़ता हूं, सुने ध्यान से। एक्सोडस 20:24, एंड ऑल्टर ऑफ अर्थ यू शैल मेक फॉर मी, एंड सेक्रीफाइस ऑन इट योर बर्नट ऑफरिंग एंड योर पीस ऑफरिंग, योर शीप एंड योर ऑक्सन, इन एवरी प्लेस वेयर आई कॉज माई नेम टू बी रिमेंबर्ड, आई विल कम टू यू एंड ब्लेस यू। यू इफ यू मेक मी अल्टर ऑफ स्टोन, यू शैल नॉट बिल्ड इट ऑफ यून स्टोन, फॉर यू वील्ड योर टूल ऑन इट, you profane it. You shall not go up by steps to my altar, that your nakedness be exposed on it. प्रभु यहोवा ने एक और लॉ दिया यहां पे। ये जो कानून है, ये जो नियम है, ये मलकी सिदक सरीखे याजकों के लिए है, ये लेवी वाले याजकों के लिए नहीं है। प्रभु यहोवा यहां पे कहता है, तुम मिट्टी की मेरे लिए जगवेदी बनाना, या उन पत्थरों की बनाना जिनके ऊपर औजार नहीं लगा है, वो मेरे लिए जगवेदी बनाना, तुम उसके ऊपर तुम अपनी होम बलियां चढ़ाना, उसके ऊपर तुम अपनी मेल बलियां चढ़ाना, उसके ऊपर तुम अपनी भेड़ों को, ऑक्सन को, अपने जानवरों को मेरे आगे कुर्बान करना। प्रभु यहोवा कहता है, उन जगहों पे जो मैं तुम्हें बताऊंगा। और ये जगहें कौन सी हैं? ये हैं हाई प्लेसेस। यहोवा परमेश्वर अपने खास याजकों को, यू नो, द ऑर्डर ऑफ मेल्चीज़ेदेक और मेल्कीज़ेदेक, द priesthood आफ्टर द ऑर्डर ऑफ Melchizedek वॉज वेरी privileged. द लॉर्ड गॉड
told the people of Israel that they will not profane his name by going on the high places, which is called Bama in Hebrew, and sacrificing there. The Lord said, children of Israel and children of Judah, they went on the high places and they were whoring after the demon gods. They were offering oblation to Baal and Ashtoreth and to the host of heaven, which was an abomination in the eyes of the Lord, worshipping demons on high places. So he wanted Israel to obliterate all high places. But to the priest after the order of Melchizedek, the Lord said they will go on the high places. जो मलकी सिदक सरीखे याजक है उनको प्रभु यहोवा क्या कहता है? प्रभु यहोवा कहता है ये बामा बनाएं, ऊंची जगह पे जाएं और मेरे लिए कुर्बानियां चढ़ाएं। हालेलुया। जो भाई और बहनों मलकी सिदक की हाई प्रीस्टहुड है, ये तब आती है जब जो लेवी के घराने के, हारून के घराने के याजक हैं, जब वो पाप में गिर जाते हैं, तब मलकी सिदक सरीखे याजक यहोवा खड़े करता है। तब टेंपल के टेंपल को, उस हैकल को यहोवा त्याग देता है। फिर यहोवा इन्हें आदेश क्या देता है? यहोवा आदेश देता है कि तुम हाई प्लेसेस पे जाके, बामा पे जाके मेरे लिए कुर्बानियां चढ़ाओ। अब मैं कुछ आपको वचन देता हूं, पढ़े मेरे संग। हालेलुया, पढ़िएगा मेरे संग कुछ वचन। हालेलुया, पढ़िए पहला सैमुएल चैप्टर नंबर 9, फर्स्ट सैमुएल चैप्टर 9, पहला सैमुएल 9 अध्याय। हालेलुया, पहला सैमुएल उसका 9 अध्याय निकालिए। मैं आपको जल्दी जल्दी कुछ वचन देना चाहता हूँ, यू नो, जल्दी जल्दी मेरे से निकालें। पहला सैमुएल 9 अध्याय, मैं उसका आपको देता हूँ 14 वचन, 14 से भी पहले पढ़ देता हूँ, 11 से पढ़ता हूँ। एज दे वेंट अप द हिल अप टू द सिटी, दे मेट यंग वेमेन कमिंग आउट टू ड्रॉ वाटर एंड सेड टू देम, इज द सीयर हेयर? दे एंसर्ड, ही इज, बिहोल्ड, ही इज जस्ट अहेड ऑफ यू, हरी, ही हैज कम जस्ट नाउ टू द सिटी, बिकॉज द पीपल हैव अ सेक्रीफाइस टूडे ऑन द हाई प्लेस। हालेलुया, सैमुएल कहां कुर्बानी देने जा रहा है? हाई प्लेस पे, और हिब्रू नाम है बामा। जबकि प्रभु ने बोला हाई प्लेस इज अबोमिनेशन है, बामा जो है वहां पे शैतानी पूजा की जाती है, बालों की, अश्तोरेत की और प्लेनेट की पूजा की जाती है, लेकिन सैमुएल कहां जा रहा है? आराधना करने, कुर्बानी देने, बामा पे। क्यों? क्योंकि सैमुएल मलकी सिदक सरीखा याजक है। मलकी सिदक सरीखे याजकों को स्पेशल प्रोविजन है। प्रभु ने कहा उनके लिए, मैंने आपको वचन दिया कि तुम मेरे लिए मिट्टी की जगवेदी बनाना और पत्थरों की जगवेदी बनाना। हालेलुया, मैंने आपको वचन दिया एक्सोडस, निर्गमन की पुस्तक 20 अध्याय के 24 से 26 वचन में प्रभु ने मलकी सिदक सरीखे याजकों को यह प्रिविलेज दी है कि तुम ऊंचे स्थान पर जाके मेरे लिए जगवेदी बना के मुझे कुर्बानियां देना। तो क्या लिखा है इसका 14 वचन? सो दे वेंट अप टू द सिटी, एज दे वर एंटरिंग द सिटी, दे सॉ सैमुएल कमिंग आउट टूवर्ड्स देम ऑन हिज वे अप द हाई प्लेस। सैमुएल कहां जा रहा है? हाई प्लेस पे जा रहा है कुर्बानी देने के लिए। सैमुएल जब शिलो की हैकल को यहोवा ने त्याग दिया, ऐद का संदूक वहां से चला गया, सैमुएल यहोवा की आराधना करता रहा, सैमुएल इजरायली प्रजा को लीड करता रहा, सैमुएल यहोवा को कुर्बानियां चढ़ाता रहा, लेकिन हैकल को तो यहोवा ने त्याग दिया है क्योंकि हैकल में पाप आ गया है। जो लेवियों की याजक की सेवकाई है उसको यहोवा ने छोड़ दिया है, जो लेवियों की याजक की सेवकाई है उसे यहोवा त्याग देता है क्योंकि वो करप्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो पाप से भर जाते हैं, क्योंकि परमेश्वर की हैकल में बदकारी आ जाती है, गंदे काम आ जाते हैं, वहां पे अब्यूज ऑफ पावर होती है, अब्यूज ऑफ मनी होती है, अब्यूज ऑफ विमेन, अब्यूज ऑफ हर तरह की अब्यूज होती है, सेक्सुअल इमोरालिटी होती है, मनी, पैसे की क्या कहते हैं वहां पे मिसमैनेजमेंट होती है, पावर की मिसमैनेजमेंट होती है, हर तरह की बुराई आ जाती है वहां पे। तब प्रभु स्थान को त्याग के चला जाता है, लेकिन प्रभु मलकी सिदक सरीखे याजकों को खड़ा कर लेता है। वो प्रभु के आगे प्रभु की आराधना करते हैं। आपको मालूम, एक वचन पढ़ें, पहला इतिहास
पहला इतिहास फर्स्ट क्रॉनिकल्स चैप्टर नंबर 16, फर्स्ट क्रॉनिकल्स चैप्टर नंबर 16 और वर्स नंबर 39। सुनिए क्या लिखा है यहां पे, सुने ध्यान से, मैं 38 वचन से पढ़ता हूं। एंड ऑल्सो ओबेद इदोम एंड द 68 ब्रदर्स वाइल ओबेद इदोम द सन ऑफ जिदुथन एंड होशा वर टू बी गेट कीपर। 39 वचन, ही लेफ्ट जेडोक द प्रीस्ट एंड हिज ब्रदर एंड द प्रीस्ट बिफोर द टैबरनेकल ऑफ द लॉर्ड इन द हाई प्लेस दैट वॉज इन गिबियन। कौन जा रहा हाई प्लेस के ऊपर कुर्बानी देने? गिबियन में हाई प्लेस है भाई और बहनों, और इस हाई प्लेस के ऊपर कुर्बानी देने कौन जा रहा है? राजा दाऊद जा रहा है। कौन है राजा दाऊद? राजा दाऊद तो भाई और बहनों यहूदा के गोत्र का है, सैमुएल लेवियों के गोत्र का नहीं है, राजा दाऊद लेवियों के गोत्र का नहीं है, लेकिन ये कुर्बानी चढ़ाते हैं। राजा दाऊद तो बहुत जबरदस्त पर्सनैलिटी है, वो या राजा है, उसको उसके लिए वाजिब नहीं है कि वो प्रीस्ट का काम करे, लेकिन प्रभु यहोवा ने उसे मल्किसिदक सरीखा याजक ठहराया है। वो राजा भी है और याजक भी है और नबी भी है, तीनों ऑफिस हैं राजा दाऊद में। ही इज अ प्रीस्ट, ही इज अ प्रॉफिट एंड ही इज अ किंग। ही इज अ टाइप ऑफ जीसस ऑफ नाजरेथ। यीशु मसीह मल्किसिदक सरीखा महायाजक है। यीशु मसीह भाई और बहनों यहूदा के गोत्र से है, यीशु मसीह लेवियों के गोत्र से नहीं है, लेकिन यीशु मसीह यहोवा परमेश्वर के आगे सदा काल का महायाजक है। तो यह महायाजक की पदवी छिन गई जब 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 भाई और बहनों लेवी का घराना पाप में गिरता है, तो महायाजक की पदवी मल्किसिदक सरीखे याजकों को दे दी जाती है। हालेलुया। और मल्किसिदक सरीखे जो याजक हैं वो बामा पे जाके यहोवा की आराधना करते हैं। कहां करते हैं? बामा पे। अब देखिए मैं कुछ वचन देता हूं आपको, मेरे संग पढ़ें व्यवस्था विवरण 12 अध्याय, जल्दी से निकालिए ड्यूटरोनमी चैप्टर नंबर 12, व्यवस्था विवरण का 12 अध्याय निकालिए और मैं आपके लिए कुछ वचन पढ़ता हूँ। व्यवस्था विवरण 12 अध्याय मैं पढ़ता हूँ आपके लिए कुछ वचन, सुनिए ध्यान से। हालेलुया। सुने इसके दूसरे वचन से सुने, दूसरा वचन 12:2, व्यवस्था विवरण 12:2, यू शैल श्योरली डिस्ट्रॉय ऑल द प्लेसेस वेयर द नेशंस होम यू शैल डिस्पोजेस सर्व देयर गॉड्स ऑन द हाई माउंटेन एंड द हिल्स एंड अंडर एवरी ग्रीन ट्री। क्या ही? ये अन्य जातियों की बेबलोनी पूजा है, बाबुल की नगरी की पूजा है, शैतानी पूजा। ये कहां करते हैं ये लोग? हाई माउंटेन पे, ऑन द हिल, अंडर एवरी ग्रीन ट्री। बाल की और अश्तुरेत की पूजा है ये। हाई प्लेसेस का मतलब है बामा। यू शैल टेयर डाउन ऑल्टर डैश इन पीसेस देयर पिलर्स एंड बर्न देयर अशरीन विद फायर एंड शैल चॉप डाउन द कार्व्ड इमेजेस ऑफ गॉड्स एंड डिस्ट्रॉय देयर नेम फ्रॉम देयर प्लेस। You shall not worship the Lord your God in that way, but you shall seek the place the Lord your God will choose out of all the tribes to put his name and make his habitation there. There you shall go and there you shall bring your burnt offering and sacrifices. प्रभु ने कहा उन ऊंचे स्थानों को ढा देना, तोड़ देना। प्रभु यहोवा खुद अपने लिए एक जगह चुनेगा। तो प्रभु ने एक विधान दिया कि यरूशलेम की हैकल में उपासना की जाए। और फिर मैंने आपको क्या बताया, क्या बताया भाई और बहनों? एक्सडस में अब आप आइए निर्गमन की पुस्तक, फिर से वो वचन देता हूं। एक्सडस का 20 अध्याय और उसका मैं 24 वचन से आपके लिए पढ़ता हूं। देखिए यहां पे प्रभु क्या कहता है, 24 वचन में प्रभु कहता है, An altar of earth you shall make for me and sacrifice on it burnt offering and your peace offering. Your sheep and oxen in every place, वहां पे प्रभु कह रहा है एक ही जगह मैं चुनूंगा, वो है यरूशलेम की हैकल, वहां पे कुर्बानियां चढ़ाना। लेकिन यहां पे प्रभु एक रेफरेंडम दे रहा है। प्रभु कह रहा है
कि तुमने मिट्टी की जगवेदी बनानी और पत्थर की जगवेदी बनानी। इन एवरी प्लेस विच आई कॉज माई नेम टू बी रिमेंबर्ड आई विल कम टू यू एंड ब्लेस यू। मैं तुम्हें बताऊंगा वो कहाँ बनानी है, जगह जगह जगवेदियाँ, हाई प्लेसेस, वहाँ पे मेरी कुर्बानी मुझे चढ़ाना। प्रभु यहोवा ये बात किन्हें कह रहा है? ये बात कह रहा मलकी सिदक सरीखे याजकों को, जो लेवियों के गोत्र से निकले याजक हैं, वो केवल यरूशलम की टेम्पल में, शिलो की टेम्पल में, मूसा के खेमा के आगे ही कुर्बानियाँ चढ़ा सकते हैं। लेकिन जो मलकी सिदक सरीखे याजक हैं, हालेलुया, जो हारून के घराने के नहीं हैं, जिन्हें प्रभु कब लेके आता है? जब हारून का घराना पाप में गिर जाता है। जब हारून के घराने के याजक क्या करते हैं? पावर का दुरुपयोग करते हैं। उन्हें जो पावर मिली उसका दुरुपयोग करते हैं, जैसे एली के बच्चे करते थे। वो यहोवा को चढ़ाए जाने वाली कुर्बानियां दूषित करते थे, वो औरतों के संग गंदे काम करते थे। और आपको मालूम वचन में क्या लिखा है? पढ़ें वचन को ध्यान से, मैंने आपको वचन दिए, उन वचनों को आपने पढ़ना है, ध्यान से देखना है। पहला सैमुअल 2 का 12 पढ़ना, दूसरा सैमुअल 2 का 22 पढ़ना। एली के बच्चे लुच्चे थे, एली के बच्चे जो थे याजक जो थे वो कुर्बानियों को भ्रष्ट करते थे, एली के बच्चे औरतों के संग सेक्सुअल इमोरालिटी करते थे, दूसरा सैमुअल 2 का 22 हैकल के अंदर करते थे, हैकल के अंदर। और पहला सैमुअल 3 अध्याय के 1-3 वचन में बताया, बच्चा सैमुअल अहद के संदूक के पास सोता था। लेकिन एली कहाँ है? पहला सैमुअल 4:18 पढ़ना, एली फाटकों के बाहर बैठता है। याजक जो थे वो फाटक के बाहर बैठते थे, वहां पे लोगों के न्याय करते थे, लोग उन्हें भेंटे देते थे आके। एली बाहर बैठता है भेंटे इकट्ठी करने के लिए, पहला सैमुअल 4:18 पढ़ लीजिए। और एली सड़क पे है, पहला सैमुअल 4:13 पढ़ लीजिए। लेकिन सैमुअल कहाँ पे है? पहला सैमुअल 1:1-3 पढ़ें, सैमुअल यहोवा के ऐद के संदूक के पास है। मलकी सिदक सरीखे याजक 110 जबूर की 1-4 आयत पढ़ लीजिए। ये खास याजक हैं भाई और बहनों, खास याजक। पहला राजा 3 अध्याय के 3-5 वचन को पढ़ें, पहला राजा 3 अध्याय 3-5 वचन में खास लिखा है, सुलेमान भी हाई प्लेस बनाता है यहोवा के लिए। सुलेमान भी, यहोवा उसे बोलता है कि हाई प्लेस पे जाके मुझे कुर्बानी दे। लेकिन यही सुलेमान बाद में शैतान की ओर चला जाता है, प्रभु यहोवा को त्याग देता है। हालेलुया। तो भाई और बहनों सुनिए, ये हाई प्लेसेस वचन में क्या लिखा है परमेश्वर के कलाम, अगर आप पढ़ेंगे परमेश्वर के कलाम में से पहला राजा अठारह अध्याय में एलिया, परमेश्वर का अजीम खादिम, वो लेवियों के गोत्र में से नहीं है एलिया, वो मलकी सिदक सरीखा खुदावंद का नबी है और याजक भी है। वो बाल के पुजारियों को क्या करता है? चैलेंज करता है, क्योंकि बाल के पुजारी बाल की पूजा करते थे और आग आती थी, इसीलिए इसराइल बाल की पूजा करने लग गया था। आग आती इसराइल ने देखी, इसलिए उन्होंने यहोवा को त्यागा। अब खुदा का एक सच्चा खादिम मलकी सिदक सरीखा उन्हें चुनौती देता कि आग बुलाओ, अब आप अगर आग आई तो हम सब बाल की पूजा करेंगे, अगर यहोवा आग भेजेगा तो यहोवा की पूजा करेंगे। तो वचन में लिखा, आप पढ़ लीजिएगा पहला राजा 18 अध्याय, सुबह से लेकर शाम तक बाल के याजक अपने आप को काटने लगे छुरियों से, क्योंकि आग नहीं आई। क्यों? क्योंकि एक सच्चा खुदा का नबी खड़ा हो गया, उसने शैतान की आग को बांध दिया। एक मलकी सिदक सरीखा, एक मलकी सिदक के ऑर्डर वाला खुदा का खादिम चाहिए, जो सच्चाई और पवित्रताई और धार्मिकता में खड़ा हो, शैतान के काम बंद जाएंगे। और फिर उसने क्या किया? उसने बोला, अब मैं यहोवा को पुकारता हूं। और उसने बहुत डिफिकल्ट काम किया, उसने हाई प्लेस पे, पहाड़ पे, कर्मल पहाड़ पे हाई प्लेस तैयार की, बामा बनाया, जगवेदी बनाई हाई प्लेस, और वही जगवेदी जिसके ऊपर बाल की वो कुर्बानी चढ़ा रहे थे, उसको रिपेयर किया, उसने जगवेदी को रिपेयर किया और उसके चारों ओर खड्डा खोदा भाई और बहनों, उसमें पानी भर दिया, डिफिकल्ट कर दिया काम को, बहुत डिफिकल्ट। तब उसने एक छोटी सी प्रार्थना की, स्वर्ग से आग आई, आग ने सारा पानी पी लिया, जगवेदी की कुर्बानी भस्म कर दी और पत्थर भी चट कर दिए उसने। पूरा इसराइल यहोवा के चरणों में गिर गए और कहने लगा, यहोवा ही परमेश्वर है, यहोवा ही परमेश्वर। आपको मालूम
एलिया, उसका नाम है एलियाहू। एलियाहू, एल का मतलब परमेश्वर, याहू का मतलब यहोवा, एलोहिम यहोवा, मेरा परमेश्वर यहोवा है, ये उसका नाम है। ये है मलकीसिदक सरीखे याजक जो बामा पे जाके यहोवा की उपासना करते हैं। बामा घिनौनी जगहें हैं यहोवा के लिए। यहोवा कहता है अन्य जाति के बामा को डिस्ट्रॉय करो, लेकिन यहोवा अपने मलकीसिदक सरीखे याजकों को खड़ा कर रहा है। जो वहां प्रभु कहता है जहां जहां मैं तुझे दिखाऊंगा वहां तो मेरे लिए जगवेदियां बनाना और मैं वहां अपना नाम स्थापित करूंगा। यह है एंड टाइम मैंडेट। जाओ पूरे जगत में जाके सुसमाचार प्रचार करो, लोगों को यीशु मसीह के चेले बनाओ, उन्हें पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम में बपतिस्मा दो, उन्हें यीशु मसीह की सब बातें सिखाओ। पूरे विश्व में बामा बनाए जाएंगे जहां जहां यहोवा अपने नाम को स्थापित करेगा। वो आपको पुकार रहा है, आपको मलकीसिदक सरीखे याजक बना रहा है यहोवा। हालेलुया। प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं। प्रभु जी ये वचन जो आज आपके आत्मा ने बोया है ये इनके दिलों से इरेज ना हो खुदावन, ये वचन और आगे फैलाया जाए खुदावन, आपके राज्य के सच्चे कलाम प्रभु जी अंधेरे को चीरें और सच्ची ज्योति को स्थापित करें खुदावन, एक एक जन को छुएं, अपने लहू के साए में छिपाइए खुदावन, एक एक जन को बरकत दीजिए यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। भाई और बहनों इस वचन को प्लीज़ आपने शेयर करना है, सबने जिसने सुना है इसको अपने मैसेंजर में शेयर करें, अपने फेसबुक पे शेयर करें, जिस जिस सोर्स से आप कर सकते हैं प्लीज़ इसे दूसरों तक पहुंचाइए। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। दिन में मैं फिर आपसे एक वीडियो बाइबल टीचिंग करूँगा। खुदावंद आपको बरकत दे। जय मसीह।